हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब। देखो हमारे पास कितने सारे टॉयज हैं। ओ माय गॉड, ये देखो कितना प्यारा एरोप्लेन है हमारे पास। ओ माय गॉड, कितना प्यारा लग रहा है ये। चलो इसको चलाते हैं रे बाबा। ओ नो, इसको तो उल्टा करके देखो कितना प्यारा लग रहा है। और हमारे पास एक प्यारा सा ट्रैक्टर भी है रे बाबा। इसको देखो कौन चला रहा है। ओ माय गॉड, कितना प्यारा लग रहा है रे बाबा ये। चलो इसको यहाँ पे रख लेते हैं फटाफट से। और हमारे पास एक ऊँट भी है, देखो कितना प्यारा सा ऊँट है ये। चलो इसको हम इसके बराबर में रख लेते हैं। देखो कितना प्यारा लग रहा है रे बाबा। ओ माय गॉड, हमारे पास एक पैरेट भी है। ओ नो, चलो इनको इसके सामने रख देते हैं यहाँ पे। देखो कितना प्यारा लग रहा है रे बाबा। ओ माय गॉड, ओहो, हमारे पास एक पुलिस कार भी है। ये देखो कितनी प्यारी पुलिस कार है। ओ माय गॉड, ये देखो। चलो इसको यहाँ पे रख लेते हैं। ओहो, ये देखो हमारे पास छापकली कितनी प्यारी है रे बाबा। चलो इसको इसके आगे रख लेते हैं यहाँ पर। ओहो, ये देखो शेर है, ये तो कितना प्यारा लग रहा है रे। चलो इसको चलाते हैं। देखो, ओ नो, ये देखो ये आगे वाले को भी चला रहा है। ओ माय गॉड, ये देखो ऊँट देखो कितना प्यारा है। चलो इसको भी चलाते हैं। चलो इसको यहाँ पे शेर के पीछे रखेंगे। कितनी प्यारी जोड़ी लग रही है रे बाबा। और ये देखो ट्रेन कहाँ से आ रहा है। ओ माय गॉड, कितनी प्यारी सी ट्रेन है हमारी ये। ओहो, चलो इसको इसके आगे रख लेते हैं। यहाँ पे कितना प्यारा हो गया है। देखो कितना सारा हो चुका है हमारे पास। अभी तो और भी है। ये देखो कितनी प्यारी सी काव है हमारे पास। ओ माय गॉड, चलो इस काव को भी चला के यहाँ पे ले चलेंगे, इसके आगे रखेंगे यहाँ पे। और देखो डोरेमोन क्या कर रहा है तू यहाँ पे। चलो डोरेमोन तुम भी आगे आ जाओ। अरे दूसरे डोरेमोन, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। तुम भी यहाँ पे आ जाओ रे बाबा। चलो इनकी चाबी को भर देते हैं। देखो कितना प्यारा लग रहा है। और दूसरे वाले की भी चाबी भर देते हैं। ओ माय गॉड, कितना प्यारे लग रहे हैं। ये देखो पक्षी, कितना प्यारा सा पक्षी है। ओ माय गॉड, चलो इसको भी हम आगे रख लेंगे यहाँ पर। देखो कितने सारे खिलौने हो चुके हैं हमारे पास। ओहो, ये एलिफेंट भी आ रहा है। ओहो, कितना प्यारा सा एलिफेंट है हमारा। चलो हम इसको भी यहाँ पे रख लेंगे। ट्रैक्टर के पीछे रख लेते हैं इसको यहाँ पे। वो हॉर्स भी है, कितना प्यारा हॉर्स है रे बाबा। चलो इसको हम एलिफेंट के बराबर में रखेंगे। कितने प्यारे लग रहे हैं ये देखो। अभी तो और भी है हमारे पास। ये देखो कितना प्यारा पक्षी है रे बाबा। चलो इसको हम यहाँ पे रखेंगे। एक और पक्षी है हमारे पास। ओ माय गॉड, कितने प्यारे पक्षी हैं। देखो रे बाबा, कितने सारे खिलौने हो चुके हैं हमारे पास। ये देखो, ये पुलिस कार, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। तुम यहाँ पे आओ रे बाबा। पुलिस कार के ऊपर शेर को बिठा देता हूँ। चलो तुम यहाँ पे बैठ जाओ। देखो कितना प्यारा लग रहा है। ओ माय गॉड। और हमारा एरोप्लेन, तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। तुम यहाँ पे आ जाओ। शेर गिर गया है, कोई बात नहीं, दोबारा से बिठा देंगे। और हम इसके ऊपर हम डोरेमोन को रख देते हैं। प्लेन के ऊपर एक इधर रखेंगे और एक को इधर रखेंगे। देखो कितने प्यारे लग रहे हैं। इतने सारे टॉयज हो गए। वो ट्रैक्टर के ऊपर हम काव को बिठा देते हैं। यहाँ पर बैठ जाओ रे बाबा। देखो कितना प्यारे लग रहे हैं रे बाबा। तो जिसने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लीजिए, नीचे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा। चलो ठीक है, बाय बाय, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।